बिन सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। सत्संजन मृद मंगल मूला, सोए फल सिद्ध सब साधन फूला। संत संग के बिना विवेक नहीं होता और श्री राम जी की कृपा के बिना वह सत्संग सहज में मिलता नहीं। सत्संगति आनंद और कल्याण की जड़ है। सत्संग की सिद्धि ही फल है और सब समान साधन तो फूल है। सट सोदरई सत्संगत पाई, पारस परस कुघात सुहाई। विद बस सुजन कुसंगत परही, फन मन सम निज गुण अनुसरई। दुष्ट भी सत्संगति पाकर सुधर जाते हैं। जैसे पारस के स्पर्श से सोना लोहा भी सोना बन जाता है, किंतु देव योग से यदि किसी सज्जन कुसंगति में पड़ जाए तो वह भी वहाँ भी सांप की मणि के भांति अपने गुणों का ही अनुसरण करता है। अर्थात जिस प्रकार सांप का संसर्ग पाकर की मणि उसके विष को ग्रहण नहीं करती और अपने सहज गुण प्रकाश को नहीं छोड़ती, इसी प्रकार साधु पुरुष दुष्टों के संग में रह करके भी दूसरों के प्रकाश को दूसरों को ही प्रकाश देते हैं। दुष्टों का उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। विद हरि हरे कब गोविंद वाणी, कहत साधु मैं मासक जानी। सो मोय सन के जाति न कैसी, साके बनक मुन गुण गन जैसी। ब्रह्मा विष्णु शिव कवि और पंडित जी की वाणी भी संत महिमाओं का वर्णन करने से सब चाहती है, वह मुझसे किस प्रकार नहीं कही जाती। जैसे साग तरकारी बेचने वाले से मड़ियों के समूह सुर नहीं कहे जा सकते। बंधु संत समान चित, हित अनहित नहीं को। अंजलगत सुव सुमन जुम, सम सुगंध कर दो। मैं संतों को प्रणाम करता हूँ जिनके चित्त में समता है, जिनका ना तो कोई मित्र है ना कोई शत्रु। जैसे अंजलि में रखे हुए सुंदर फूल दोनों ही हाथों को समान रूप से सुशोभित करते। संत सरल चित जगत हित, जान स्वभाव सनेव। बाल विनय सुन कर कृपा, राम चरित रत देव। संत सरल हृदय और जगत के हितकारी होते हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं करता हूँ, मेरे इस बाल विनय को सुनकर कृपा करके श्री रामचंद्र जी के चरणों में मुझे प्रीति दें। बहुर बंद खल घन सति भाए, जे बिन काज दहन उबाए। परहित खान लाभ जिन के रे, उजरे हर्ष विषाद बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही उनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरों के उजड़ने में हर्ष और बसने में विषाद। हरि हरि जस सरा के सिराहू से, पर अकाज भट सहस बाहू से। जे पर दोष लखई सहस साखी, पर हित घृत जिनके मन माखी। जो हरि और हरि के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के समान राहु के समान है, और दूसरों की बुराई करने में सहस्राहु के समान वीर है। जो दूसरों के दोषों में हजार आंखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए उनका मन मक्खन। तेज किसान रोष में सैसा, अध अवगुण धन धन धनेसा।
उदय केत सम हित सब ही के, कुंभकर्ण सम सोवत नीके। जो तेज में अग्नि और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अनुराग रूपी धन में कुबेर जी के समान धनी है, जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु के समान है, और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में जिनके कुंभकर्ण के समान सोते रहने में ही भलाई है। पर अकाज लगे तन पर हरही, जिम हिम उपल क्रस दल गरही। बंदउ खल जस शेष स्वर सरोसा, शेष वदन वर नहीं पर दोषा। जैसे ओले खेतों का नाश करके आप भी गल जाते हैं, वैसे ही वे दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों को हजार मुख से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुण्य पर्णवऊ पृथ्वीराज समाना, पर अध सुनहु शेष दस काना। मुहुर शक्र सम बिन बहुते, संतत सुर अनीक हित जेई। पुनः उनको राजा पृथु के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं, और इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा नीकी और हितकारी मालूम हो देती है। बचन वज्र जे सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है, और जो 1000 आंखों से दूसरों के दोष को देखते हैं। उदासीनियत मीत हित सुर मीत, उदासीनियत मीत हित सुनत जरई खल रीत। जान पान जुग जोर सन, विनती करहि सप्रीत। दुष्टों की ये रीति है कि वे उदासीन शत्रु और अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। ये जानकर दोनों हाथ जोड़कर ये जन प्रेम पूर्वक उसे विनय करता है। मैं अपनी तिस कीन निहोरा, तिन निज ओर न लायव बोरा। आस पलही अति अनुरागा, होए निराम से कबहू के कागा। मैं अपनी ओर से विनती की है, मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी भी नहीं चूकेंगे। कई कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या अपनी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंधु संत असज्जन चरना, दुख प्रद उभय बीच कुछ बरना। विचरत एक प्राणी हर लेही, मिलत एक दुख दरुन देही। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है, एक संत जो बिछड़ते समय प्राण हर लेते हैं, और वही दूसरे मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। संतों का बिछोड़ना मरने के समान दुखदायी होता है, संतों का असंतों का मिलना। उपजई एक संग जग माई, चलज चोक जिम गुण बल गाई। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलद अगाधु। दोनों जगत में एक साथ पैदा हुए हैं, पर
कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग हैं। साधु अमृत के समान और असाधु मदिरा के समान है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। अब नल निज निज कर तूती रहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सर साधु गरल अनल कलमल सर ब्यादु। गुण अब गुण जानत सब कोई जो जे भावनीक ते सोई।